अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट नहाम हसन। जैसे कि हम सबको पता है कि आजकल सर्दी जो है वो बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से लोग जो हैं खांसी, नज़ला, ज़ुकाम या फिर सांस की तंगी का शिकार हो रहे हैं। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत मुफीद टोटका लेके आई हूँ, जिसके अज्जा आपके अपने घर में मौजूद हैं। आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको सौंफ, हल्दी और मुलट्ठी, इन तीनों को 2-2 ग्राम हम वज़न तोलकर 1 कप पानी में उबालना है, और आप इसमें टेस्ट के लिए शहद को ऐड कर सकते हैं। इस काढ़े को आपने दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करना है 1 हफ्ते तक। इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेंगे और खांसी, नज़ला, ज़ुकाम जैसी बीमारियों से आप महफूज रह सकते हैं।